हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका मेरे चैनल पर। तो दोस्तों, आज मैं दीपावली के मौके पर हम आज पटाखे लेने आए हुए हैं और ये पटाखे की मार्केट लगी हुई है, जो कि लाइसेंस द्वारा हमारे यहाँ पर अनूप शहर से 2 किलोमीटर आगे गंगा पार में लगाई हुई है अब की बार। तो दोस्तों, आज मैं इसी मार्केट को दिखाने वाला हूँ। देखिए, ये मार्केट लगी हुई है भाइयों, और हर साल यहाँ पर पटाखों की मार्केट लगाई जाती है और सावधानीपूर्वक यहाँ पर खादर में ये मार्केट लगाई